दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और प्रेस कीजिए नोटिफिकेशन बेल को लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए। Hello guys, welcome to my YouTube channel once again, and in today's video we are going to talk about the best budget action camera under 6000, and the camera is SJCAM 4000 Air 4K action camera। एंड आप देख सकते हैं इसका बॉक्स आज हम इसका अनबॉक्स करेंगे एंड अनबॉक्स रिव्यू भी करेंगे। तो आप देख सकते हैं इसका फर्स्ट लुक, ये इसका बॉक्स में आपको दिखा देता हूँ। पीछे तरफ 5 लैंग्वेज में लिखे हुए हैं इसके बारे में थोड़ा सा। तो चलिए इसको खोल देते हैं। तो देख सकते हैं पहले हमारा कैमरा दिया हुआ है, इसको अच्छे से और एक बार। अच्छा, तो आप देख सकते हैं अभी ये है हमारा कैमरा। बहुत मस्त छोटा सा कैमरा है, वाटरप्रूफ केसिंग के साथ आता है। तो देख सकते हैं आप। तो अभी इसके एक्सेसरीज़ देख सकते हैं क्या क्या मिलता है इसके साथ। तो इसके साथ देख सकते हैं बहुत सारे छोटे छोटे से पार्ट दिए हैं जिसके आप हेलमेट में या फिर कहीं पे भी माउंट कर सकते हैं। माउंट्स दिए हैं। ये है गाइड एंड दिस इज स्टिकर एंड ये देख सकते हैं छोटे छोटे से पार्ट कितने सारे दिए हुए। तो इन सब को आप फ़ोन में किधर भी माउंट करने के लिए इजीली यूज़ कर सकते हैं एंड डाटा केबल भी दिया है चार्ज के लिए। तो ये देख सकते हैं ये वाटरप्रूफ केसिंग के अंदर है हमारा कैमरा। तो सारे बटन्स भी दिए हुए हैं, आप वाटरप्रूफ केसिंग के साथ आप इसको यूज़ कर सकते हैं। हेलमेट माउंट भी कर सकते हैं, आपको वाटरप्रूफ केसिंग के साथ हेलमेट पे माउंट करना है। तो इस तरह आपको कुछ इसको ओपन करना है ऊपर से। तो देख सकते हैं इसको निकालना थोड़ा मुश्किल है, ऑब्वियसली वाटरप्रूफ केसिंग के साथ है, थोड़ा सा अच्छे से तो वाटर नहीं जाने के लिए तो अच्छा है, दैट्स गुड। तो देख सकते हैं ये कैमरा हमारा आ गया, इतना मस्त दिख रहा है छोटा सा। ये बेस्ट बजट कैमरा है, मैं आपको फिर से बोल रहा हूँ, एक्शन कैमरे के अंदर, जो कि 5000 4000 ऑफर में आपको मिल जाएगा आराम से। ये देख सकते हैं बटन्स दिए हुए हैं साइड में, ये पोर्ट्स दिए हुए हैं यूएसबी चार्जिंग एक्सेट्रा के लिए। और नीचे की तरफ देख सकते हैं बैटरी दिया हुआ है। ये 900 mAh का बैटरी है। तो देख सकते हैं आप। तो मैं इसको खोल के भी आपको दिखा देता हूँ। थोड़ा से नीचे से इसको पुल करने से ये बाहर आ जाएगा आराम से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कैमरा है 16 MP का एंड देख सकते हैं आप। फिर से हम इसे अंदर डाल देते हैं। वाटर रेजिस्टेंट 30 m डेप्थ है वाटर रेजिस्टेंट का, तो अच्छी है कैमरा, मतलब इस प्राइस रेंज में अच्छा है। 1080 FHD वीडियो क्वालिटी 30 FPS में आपको मिलेगा, बहुत अच्छा है। एंड देख सकते हैं आप। तो सब कुछ अच्छा है। माइक्रो SD कार्ड सपोर्ट करता है, अपग्रेडेबल मेमोरी 64 GB तक करता है, तो ये भी बहुत अच्छा है। 900 mAh लायन बैटरी भी दिया है, मैंने पहले जैसे बोला था। मैं आपको इसका दिखा देता हूँ ऑन करके। आपको इसके सामने जो मोड बटन है इसको प्रेस करके रखना है 3-4 सेकेंड एंड ये ऑन हो जाएगा। SJCAM लिखा हुआ आ रहा है, देखिए ब्लू क्या साइड में जो आइकन है, ब्लू मतलब आइकन नहीं, लाइट है, वो जलेगा। देख सकते हैं कैमरा। तो अभी मैंने बस यूज़र रिव्यू क्या है, अगर इसका आप फुल वीडियो मतलब टेस्ट वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल में आएगा 3-4 दिनों में, जल्दी से मैं लाने की कोशिश करूँगा। थैंक यू। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल टेक ट्यूबर सोहम को एंड प्रेस कीजिए नोटिफिकेशन बेल को फॉर लेटेस्ट अपडेट्स।